फ्रेंड्स, आप सबका टेक्निकल सपोर्ट में स्वागत है। मैं आज आपको दिखाना चाहता हूं कि विदाउट हीटिंग S7Edge सैमसंग S7Edge को कैसे ओपन करना है। तो आप प्लीज़ उसको देखिए और उसे ही खोलिए। ये आप सबको बताते हैं, ये S7Edge है, सैमसंग S7Edge, ठीक है। इसको कैसे ओपन करना है और क्या क्या चीज़ की रिक्वायरमेंट पड़ेगी विदाउट हीटिंग खोलने के लिए, क्योंकि ये फ़ोन जो है बिना हीटिंग के नहीं ओपन होता। तो इसको खोलने के लिए क्या क्या चीज़ की आपको ज़रूरत पड़ेगी वो मैं बता देता हूँ। जैसे कि एक ये है फिल्म, ये होता है एक्सरे पेपर होता है, उसको आप ऐसे कट कर सकते हैं गोल गोल। एक गोल कट कर लीजिए, एक ऐसे शार्प मतलब छुरी की तरह कट कर लीजिए। उसको आप देखिए, फिर इसी से, यही मेन चीज़ होती है कि इसी से आप ओपन कर सकते हैं इसको। ये आप फिर पहले इसको इस यहाँ पे इसके जो ऑप्शन होता है, तो यहाँ पे इसके आप ये नोक इसकी इंटर करिए, ठीक है। ये इंटर करिए, जब ये इंटर करेंगे तो ये यहाँ फंस जाएगी। फिर इसको धीमे धीमे ऐसे ऐसे इसको अंदर करने की कोशिश करिए। तो आप देखेंगे जैसे ये कि देखिए फंस गया, ठीक है। अब इसको आप यही नोक से ही इसी को धीमे धीमे आप ऐसे इसको जितनी ही आराम से खोलेंगे उतने ही टूटने का डर नहीं होगा आपको। आप एकदम आराम से इसको ऐसे ऐसे धीमे धीमे करते रहिए। पूरा आपको ये राउंड राउंड ऐसे ऐसे करना पड़ेगा, राउंड। ये मैंने अभी तक अपना फ़ोन ओपन नहीं किया है, इसको मैं देखिए आप ही के सामने ओपन कर रहा हूँ धीमे धीमे। ये नोक होगी, ये एकदम अंटर मत करिएगा इसको, आप नोक थोड़ी सी ही अंदर डालिएगा, क्योंकि अंदर इसके काफ़ी चीज़ें लगी होती है, कोई चीज़ कटने का डर ना हो। धीमे धीमे यहाँ पे थोड़ा प्रायोरिटी बेस कर पे करिएगा, क्योंकि यहाँ पे डैमेज होने की कंडीशन होती है। देखिए अब ये हो गया पूरा, ठीक है। अब इसको धीमे धीमे उठाइए, इसमें ऐसे आप अपनी ये है ये। अब इसको देखिए कहाँ पे ये आपको फंस रहा है, ठीक है। उसको इससे आप ऐसे कर सकते हैं, जहाँ पे आपको लगे कि ये फंस रहा है तो इस वजह से ये ओपन हो गया। ये आपका बैक ग्लास निकल गया और ये है आपकी डिवाइस, ठीक है। इसमें कोई डिफ़िकल्ट नहीं है कि आप विदाउट हीटिंग नहीं ओपन कर सकते, आप इसको विदाउट हीटिंग ओपन कर सकते हैं। देखिए ये ऑन फोन है, मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। ठीक है, ये ऑफ हो गया। फिर इसकी आप जो इंजेक्ट पिन ये है जहाँ पे आप सिम लगाते हैं, इसको निकालिए। ठीक है, ये आपने सिम का पोर्ट निकाल लिया है, इसको आप अलग रख दीजिए। ये हो गया, ठीक। आपका बैक ग्लास उतारने का ट्रिक हो गया है। अब इसका फ़ोन खोलिए, पूरा पेज जल्दी जल्दी खोलिए आप। जी मैंने इसके सारे पेज खोल दिए, ठीक है, आपको दिख रहा होगा। फिर एक ट्वीज़र की ज़रूरत पड़ेगी, जिसके थ्रू आप सबसे पहले इस चीज़ को उठाएंगे। यहाँ पे इसका ऑप्शन बना होता है, ये इसको ऐसे उठाइए आप, ये हट जाएगा, ठीक है। फिर आप इस चीज़ को आप ऐसे ही उठा सकते हैं, क्योंकि ये लॉक नहीं होता कहीं पे। ये इसका NFC के लिए आप अलग से चार्जिंग कर सकते हैं, फास्ट चार्जिंग टाइप। ये आपने उठाया, ये ओपन हो गया फ़ोन पूरा।
अब आपको इसमें जो चीज़ रिपेयर करनी है वो चीज़ आप रिपेयर कर सकते हैं, जैसे कि रिसीवर लगाना हुआ, माइक लगाना हुआ। इसके आप सारे जैक्स पहले हटाइए। ये होता है डिस्प्ले का जैक, और ये बैटरी कनेक्टर होता है। ये नेटवर्क पोर्ट होता है इसका, नेटवर्क के आरएफ। ये आपका बीच में होम सेंसर के लिए होता है। ठीक है, आप इसको बोर्ड निकाल लीजिए। ये आपका निकल गया, बोर्ड हो गई अलग, हो गई आपकी ये चीज़ अलग हो गई, डिवाइस। अब आप इसको जो चीज़ पे रिपेयर करना चाहते हैं, क्योंकि सैमसंग में ज़्यादातर मॉडल्स में होता है कि कोई आप ज़्यादा रिपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि इनकी सारी आईसी सील्ड होती है। बेसिकली आप चार्जिंग रिपेयर करना चाहते हैं तो ये आईसी लगा सकते हैं। अब इसकी बैटरी को कैसे उतार रहे हैं आप? अब इसकी बैटरी उतारने के लिए आपको ये फिल्म की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप यहाँ से इंटर करिए। जी, धीमे धीमे आप इसको इंटर करिए, क्योंकि बैटरी कटने के भी चांसेस होते हैं। जब आप इसको हल्का सा इंटर कर लिए तो फिर आप एक स्क्रू ड्राइवर लीजिए जो माइनस में हो, जो ऐसे माइनस में हो। ठीक है, ये माइनस है आपका। अब इसको आप यहाँ से हल्के से उठाइए, ये यहाँ पे आप फंसा के हल्के से उठाइएगा, बस ये हल्के से उठाइएगा। फिर इसको आप इंटर करिए अंदर। ठीक है, फिर धीमे धीमे जैसे आपने बैक ग्लास उतारा था वैसे आप इसको धीमे धीमे कर सकते हैं। ये आपकी बैटरी भी उतर गई है। अब ये डिसअसेंबल हो गया है। अब इसको असेंबल कैसे किया जाए, ये तो आप समझ ही गए होंगे कि असेंबल कैसे करना है। इसका सेंसर पोर्ट ये होता है, जैसे आपके सेंसर प्रॉक्सिमिटी सेंसर वर्क नहीं कर रहा हो तो इसको आप निकाल के साफ़ कर देंगे तो ये प्रॉक्सिमिटी सेंसर आपका वर्क करने लगेगा। फिर इसकी आप पहले बैटरी फिक्स करिए जैसे निकाली थी। ठीक है, फिर इसमें आप मदरबोर्ड पहले निकाली थी ना, तो मदरबोर्ड लगाइए। मदरबोर्ड लगाने के लिए सबसे पहले आपको ये जैक बैठाना होगा, क्योंकि ये जैक चार्जिंग पोर्ट होता है, माइक, नेटवर्क, सारी चीज़ें इस जैक पे बेस पे होती है। आप इसको ऐसे लगा दीजिए। ये हो गया, बैक बोर्ड लग गई। अब आप इसमें देखिए सारे एक एक करके जैक आप फिक्स करना रहेगा। बैटरी का पॉइंट सबसे लास्ट में फिक्स करेंगे पहले। ये अभी दिया ये कैमरा नहीं घुमा रहा उसमें, ऊपर वाले कैमरा। अब इसमें आप डिस्प्ले लगा दिए, फिर लॉक ऑन ऑफ स्विच लगा दीजिए, और ये आपका बीच का होम जो सेंसर होता है, इस ये आपका फिंगर सेंसर बीच वाला बटन, तो ये इसमें होता है। आप इसको लगा दिए। फिर नेटवर्क आरएफ आप लगाइए, पहले ब्लू वाली लगाइएगा फिर वाइट वाली लगाइएगा, क्योंकि पहले ब्लू नहीं बैठती अगर आप पहले वाइट बैठा देंगे तो। ठीक, ये आपकी बैठ गई। अब लास्ट में आपको क्या करना है, बैटरी पोर्ट बैठाना है। ठीक है, बैटरी पोर्ट लगा लिए। अब आप इसमें सबसे पहले सबसे लास्ट में जिस पार्ट्स को निकाला था, स्पीकर, स्पीकर ये होता है, स्पीकर नेटवर्क इसमें होता है। ये आपने इसको इस पर बैठाला है, ये बैठ गया है आपका। अब पहले इसमें 3 आप इसको लगा लीजिए, क्योंकि ये हिले नहीं, लॉक हो जाए। ठीक है, अब इसको लगाइए। ये पोर्ट जो होता है ये एनएफसी चार्जिंग के लिए होता है। जो आपका एनएफसी चार्जर आता है अलग से गोल सा, वो होता है फास्ट चार्जिंग। आप इसको
अब धीमे धीमे करके आप सारे पेज लगा लीजिए। देखा तुमको ले लो। ये आपके सारे चीज़ें बैठ गई, ठीक है। ये हो गया पेज का, ये आपके सारे पेज लग गए। ये हो गया आपका ऐसे सिंबल हो गया। अब ये आपका बैक ग्लास बचा। तो अगर आपको बैक ग्लास एकदम ये, क्योंकि ये फ़ोन वाटरप्रूफ होता है, आप इसको बैक ग्लास अगर आपको एकदम फिक्स लगाना है तो आप ये जो सारे टेप दिख रहे हैं इसको आपको चेंज करना पड़ेगा, जिसकी वजह से फिर ये वाटरप्रूफ हो जाएगा। अगर ये आप नहीं चेंज करते हैं, ऐसे बैठाते हैं, तो ये वाटरप्रूफ नहीं रह जाएगा, क्योंकि ये वो बेसिकली वाटरप्रूफ सेट होता है। और वाटरप्रूफ क्या होता है, वाटर रेजिस्टेंस कहा जाता है, क्योंकि वाटरप्रूफ वो होता है जो पानी अंदर जाए ही ना। इसमें पानी जाता है मगर कुछ देर बाद जाता है, जैसे कि आधे घंटे आप फ़ोन में पानी पड़ा है तो वो फिर वो जाएगा। ऐसे ऐसे आप लगा दीजिए इसको संभाल के। या फिर ये आपका फ़ोन असेंबल हो गया। अब आप इसको ऑन कर सकते हैं। ये लीजिए, आप ऑन किया मैंने, ये ऑन भी हो गया। आपने देखा कोई इसमें डिफ़िकल्ट केस नहीं था। आप आराम से इसको ओपन कर सकते हैं, आराम से रिपेयर कर सकते हैं, आराम से इसमें आप कुछ भी कर सकते हैं। आप सोचते हैं कि ये विदाउट हीट नहीं ओपन हो सकता, ये विदाउट हीट भी ओपन होता है। आपने देखा होगा मैंने विदाउट हीट कैसे, आप सभी ने देखा मैंने कैसे S7H को विदाउट हीटिंग ओपन करके दिखाया है और विदाउट हीटिंग पैक करके दिखाया। तो आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करें। अगर कोई सोल्यूशन चाहिए होगा तो वो कमेंट्स बॉक्स में आप डाल सकते हैं।